बैठ जाइए। अब एक भाई महाराष्ट्र से चंद्रपुर जगह में सेवा करने वाला एक भाई ने अभी गिद्योन बोल के आपको गवाही देगा कैसा प्रभु उनका जीवन में पाप से और बीमार से छुटकारा देके नया जीवन दिया, एक जो गवाही देगा। परिशुद्ध नामத்துக்கு மகிமை உண்டாகட்டும், பரமேஸ்வரனுடைய பவித்திர நாமத்துக்கு மகிமை ஹோ। இந்த உலகம், இந்த இந்தியா தேசம் பக்தி உள்ள தேசமா இருக்கிறது। இஸ் பாரத் தேஷ் பக்தி தேஷ। अनेक தேவர்களை பக்தியாய் அவர்கள் வணங்கி கொண்டிருக்கிறார்கள்। कई देवताओं को भक्ति के साथ उपासना करने वाले लोग हैं। நான் சாட்சியாய் சொல்லுகிற தேவன் எப்படிப்பட்டவர் என்றால், मैं गवाह होकर कहने वाला परमेश्वर कैसा है। ஒரு கெட்ட மனுஷனை நல்லவனாக மாற்றுகிற தேவன், एक दुष्ट मनुष्य को अच्छा होकर बदलने वाला परमेश्वर है। ஒன்றுமே இல்லாத ஒரு மனுஷனை எல்லாம் உடையவனாய் மாற்றுகிற தேவன், कुछ नहीं अवस्था में रहने वाले उस मनुष्य को सब कुछ पाने वाले अवस्था में लेके आने वाले परमेश्वर के बारे में कहना चाहता हूं। பெற்று எடுத்ததான தாய் தகப்பன் கூட வெறுக்க கூடியதான ஒரு நிலவரத்தில் இருக்கிறவனையும் கூட நேசித்து அவர் மகனே என்று அழைத்து அவர் நல்லாக்குற தேவன்தான் நான் சொல்லுகிற தேவன்। पैदा किया हुआ माँ और बाप उसको नफरत करते हुए पाए जाने से भी परमेश्वर उसको प्रेम करते हुए मेरा है करके कहने वाले परमेश्वर के बारे में कहना चाहता हूँ। நான் சொல்லுகிற தான தேவன் கெட்ட மனுஷனை நல்லவனாக மாற்றுகிற தேவன், मैं कहने वाला परमेश्वर एक दुष्ट व्यक्ति को अच्छा होकर बदलने वाला परमेश्वर है। அவர்தான் நாம் அறிந்திருக்கிறதான கர்த்தராகிய இயேசு கிறிஸ்துவாய் இருக்கிறார், वो परमेश्वर हम जानने वाला यीशु मसीह होकर पाया जाता। நீங்கள் எல்லாரும் என்னோடு சேர்ந்து அந்த தேவனை மகிமைப்படுத்தும்படியாக ஒரு அல்லேலூயா என்று சொல்லுவோமாக। आप सब मेरे साथ मिलकर उस परमेश्वर को महिमा करने के लिए हाथ उठाकर அல்லேலூயா बोलिए। அல்லேலூயா। இயேசு கிறிஸ்துவை மகிமைப்படுத்துகிறதான ஒரு பாக்கியம் இந்த இடத்துல தந்ததுக்காக கர்த்தருக்கு நான் நன்றி உள்ளவனாய் இருக்கிறேன். இயேசு மசீஹ்க்கு மகிமை करने का एक धन्य अवसर प्रभु ने मुझे दिया, इसलिए मैं प्रभु का धन्यवाद देता हूं। நான் ஒரு பேர் கிறிஸ்தவ குடும்பத்திலே பக்தி வைராக்கியம் உள்ளதான தாய் தகப்பனால் பெற்றெடுக்க வளர்க்கப்பட்டேன். मैं एक नामदारी परिवार में भक्ति के साथ पालन पोषण किया हुआ व्यक्ति होकर पाया गया। रोमन कैथोलिक மதத்தைச் சேர்ந்த, मैं रोमन कैथोलिक के उस पद में रहने वाला एक व्यक्ति है। ताय तवपन मार्कु मूंजो पेन कुलंदगल पिरंदार, मेरे माँ और बाप, माँ बाप के लिए तीन बहन लोग पैदा हुए। एंगले तगपन के आन कुलंदे इल्ले एंटु अवरक मिहुंदो दुखम उन्दाईच। मेरे बाप के लिए एक बेटा नहीं है करकर बहुत दुख के साथ पाया गया था। आर्सियम कैथोलिक मार्गத்தில் கர்த்தா இயேசு கிறிஸ்துவை மாத்திரமல்லாமல் எல்லா புனிதர்களையும் கூட பக்தர்களே பரிசுத்தவான்களையும் கூட அவர்கள் வணங்குவார்கள். இஸ் கேத்தோலிக் மார்க் மே பரமேஸ்வர் கோ கேவல் நீ கை பவித்ர லோகம் கோ வே தேவதா ஹோகர் வே மான்தே ஹே। அவர்கள் விசுவாசிக்கிறவான எல்லா தேவர்களுக்கும் அவர்கள் மக்குப்படி செய்தார்கள். வே ஜின் ஜின் பரமேஸ்வர் கோ விசுவாஸ் கர்தே ஹே வே சார் பரமேஸ்வர் கே பீச்சே வே ஹோ லேதே ஹே। அதன் பலனாக நான்காவதாக நான் பிறந்தேன் என்று அவர்கள் சொல்வார். உஸ்கே பிரதிக்ரியா ஹோகர் சௌதா ஹோகர் மே பைதா ஹுவா கர்கே வே கேதே ஹே। ஆனால் நான் பிறந்தபோது ஒரு வியாதியோடு கூட நான் பிறந்தேன், லேகின் ஜப் மே பைதா ஹுவா எக் பிமாரீ கே சாத் மே பைதா ஹுவா தா। அந்த வியாதியினாலே தாக்கப்பட்டவர்கள் பிழைக்க மாட்டார்கள் என்று சொல்வார்கள். उस बीमारी के साथ जो कोई पाए जाते हैं वे कभी बच नहीं निकलेंगे करके कहते हैं। அப்படி நால டாக்டர் சொல்லிட்டார், எங்க அப்பா விடத்துல இந்த பிள்ளையை போட்டுருங்க, வெளியே போட்டுருங்க, உங்களுக்கு தேவன் வேற ஒரு நல்ல குழந்தை தருவார். इसीलिए वैद्यों ने ऐसा कहा कि मेरे पिताजी से ऐसी सलाह दी है कि इस बच्चा को फेंक दो, परमेश्वर आपको एक अच्छा बच्चा देगा। எங்கட தகப்பன் சொன்னார், இனி ஒரு பிள்ளை பிறக்கும் என்று எங்களுக்கு தெரியாது, அவன் மகன் என்று இருக்கட்டும் என்று சொல்லி எவ்வளவு செலவானாலும் பரவாயில்லை, அவனை பிழைக்க வைக்க வேண்டும் என்று சொன்னார். तो मेरे पिताजी ने ऐसे उत्तर दिए कि और एक बच्चा मुझे जनेगा करके मैं नहीं कह सकता हूं, लेकिन मेरा एक बेटा है करकर वो रहने दो, इसलिए कितना भी खर्चा होने से भी मैं उसके लिए करने के लिए तैयार हूं। நான் ஒரு உயிரற்றதான ஒரு பொம்மையை போல தான் ஜீவித்து கொண்டிருந்தேன். मैं जीवन रहित पाए जाने वाले गुड़िया के समान में पाया गया था। எனக்குள்ளாக எந்த ஒரு வளர்ச்சியும் கிடையாது, मेरे अंदर कोई बढ़ोतरी नहीं रहा। ஆனால் துரதிஷ்டமாக இன்னும் இரண்டு ஆண் குழந்தைகள் பிறந்தார்கள். लेकिन एक अभागा रीति से और दो बेटा मेरे पिताजी के लिए जने। மொத்தம் நாங்கள் ஏழு பேர்,
कूल मिलकर हम सात बच्चे थे बिशप जवान होकर जब बढ़ रहे थे राजकुमार आरु पिल्ले राजकुमार छह बच्चे लोग राजकुमार के समान पाए गए थे तगपनार मिगवुम அவர் கடினமான மனுஷனா இருந்தார் மேரே பிதாஜி एक बहुत ही கடோர் வியக்தி ஓகர் பாயா गया அந்த ஊர்ல நான் எங்கட குடும்பம் பெரிய குடும்பமா இருந்தது हमारे गांव में हमारे परिवार एक बड़ा परिवार ओकर पाया गया ஊர் தலைவர்களா இருந்தார் वे गांव के बड़े लोगों कर पाए गए थे அனபடினால பிள்ளைகளை நல்ல முறையில் வளர்க்க வேண்டும் என்கிறதான வைராக்கியம் படைத்தவரின் தகப்பனார் இசிலியே பச்சோக்கு एक अच्छी रीति से बनाना है करके धुन के साथ पाया गया हुआ मेरे पिताजी रहा என்னுடைய ஜீவிதத்தை ஆராய்ந்து பார்க்கும்போது लेकिन मेरे जीवन को मैं जांच कर देखने के समय எனக்கு ஒரு அழகு கிடையாது मेरे लिए कोई सुंदरता नहीं அறிவு கிடையாது புத்தி नहीं நான் எல்லா விஷயத்திலும் பின்தங்கினவனாய் இருந்தேன் सब बातों में एक पीछे रहा हुआ एक व्यक्ति होकर पाया गया இங்கிலீஷ்ல சொன்னா இன்ஃபீரியாரிட்டி காம்ப்ளெக்ஸ் அப்படிங்க अंग्रेजी में कहा जाने से सारे बातों में एक दबाव के साथ पाया गया हुआ एक व्यक्ति होकर रहा पिछले मेरे साथ जने हुए मेरे सारे भाई बहनों को देखने के समय मेरे अंदर एक जलन पाया गया था नानस माटे मैं उनके साथ बात नहीं करता एंगे वीटल इटा एंटो अंद निवास स्थल मेरे घर में जो बात अंधेरा होकर पाया गया था उस जगह में मैं निवास करता था और वे वीटार अंब का मुयचिता विश्वास नाटे यदि मेरे परिवार के लोग मुझे प्रेम करने के लिए आने से भी मैं उसको विश्वास नहीं करता था नान अलग इलादवन मैं तो सुंदर नहीं नान अरीव इलादवन मेरे अंदर कोई बुद्धि नहीं इपड़ी நான் இப்படி துக்கப்பட்டு கொண்டு வேதனைப்பட்டு கொண்டு நான் ஜீவித்துக் கொண்டிருந்தேன் என்னுடைய ஜீவனை இந்த உலகத்திலே மாய்த்து கொள்ள வேண்டும் என்று விரும்பினவன் கை பார் மேரி ஜீவன் கோ மே நாஷ் கர்னா சாய் நி கர்கர் மே கோஷிஷ் கியா எங்கட வீட்ல எல்லாரும் நன்றான முறையில படிப்பார்கள் மேரி பரிவார் மே சாரே லோக் அச்சு ரீதி சே படாய் கியே எனக்கு அறிவு இல்லாததனால மேரி அந்த புத்தி நெய் ரஹனே கே காரண எங்கட ஊர்ல என்னுடைய சொந்தக்காரர்கள் எல்லாம் டீச்சரா இருக்கிற ஸ்கூல்ல என்ன சேர்த்து வைத்தாங்க मेरे अंदर बुद्धि नहीं रहने के कारण मेरे गांव में मेरे रिश्तेदार लोग जहां अध्यापक होकर पाए गए वहां मुझे उस स्कूल में मुझे दाखिल किया गया ना ओंबोद क्लास वरिक पढ़े मैं नवा कक्षा तक पढ़ा एपड़ी ना अंद टीचर्स वंदे एंगडे सोंदकारंगला इरुक्रनाला अवंग तूकी पोडुवांग विद्यापक लोग मेरे रिश्तेदार होने के कारण वे मुझे पास करवा देते थे अब एंग पेरियप्पा दा इंग्लिश टीचर हमारा काका जो है वो हमारे अंग्रेजी के टीचर होकर थे और எனக்கு பேப்பர் கொடுக்கும்போது எப்படி கொடுப்பார் தெரியுமா वो मुझे पेपर देने के समय कैसे देते थे மேலே வந்து எவ்வளவு மார்க் எடுத்திருக்கறோமோ அந்த மார்க்க போட்டு கீழ 100 னு போடுவாங்க சாதாரணமா कितना मार्क ऊपर प्राप्त किए वो लिखकर नीचे 100 मार्क अंक लिखते थे என்னுடைய பேப்பர்ல அப்படி இருக்காது मेरे पेपर में ऐसा नहीं रहता கிளாஸ்ல கிட்டத்தட்ட 70 பேர் கோ எஜுகேஷன் அதாவது பெண்களும் ஆண்களும் சேர்ந்த எஜுகேஷன் அது एक क्लास में 70 लोग पाए जाने वाले बहन और लड़का और लड़की के साथ पाया गया हुआ एक क्लास था यानी कि எப்படி மார்க் கொடுப்பார் தெரியுமா मेरे लिए कैसा मार्क अंक देते थे और कोली बोम्मे அவர் வரைவார் மேல ஒரு கோழி பொம்மை एक मुर्गी का एक चित्र को वे बनाते थे கீழ வந்து முட்டை அந்த கோழிக்கு முட்டை அவர் முட்டை போடு नीचे उस जैसे वो मुर्गी ने एक अंडा डाला जैसे एक अंडा को दिखा चित्र डालते हैं अपने पेपर எடுத்து எல்லார் முன்பாக அப்படி காட்டுவார் वैसे एक पेपर को सारे लोगों के सामने भी दिखाते थे என்னை கூப்பிடுவார் मुझे बुलाते हैं கூப்பிட்டு டேய் கொண்டு போய் உங்க அம்மாட்ட கொடுறா ஆம்லெட் போட்டு தருவாங்க அப்படியாவது உனக்கு புத்தி வளரட்டும் போ என்றார் ये पेपर लेकर जाकर अपने मां को देना वैसे ही तुझे एक अच्छा ऑम्लेट डालकर देंगे वैसे का कम से कम तुझे बुद्धि आएगा करके कहते हैं எல்லா பிள்ளைகளும் கை அடிச்சி சிரிப்பாங்க सारे लोग ताली बजाकर हंसते थे எனக்கு ரொம்ப வெக்கமா இருக்கும் मेरे लिए बड़ा शर्मिंदा होकर पाया जाता சரி வீட்டுக்கு வந்தோம் பிறகு मैं घर लौटने के बाद எங்க வீட்டுக்கு யாராவது ரிலேஷன்ஸ் வருவாங்க मेरे घर के सारे रिश्तेदार लोग आते थे அவங்க எல்லாம் நல்லா படிச்சிருக்காங்க वे सारे लोग अच्छे पढ़े लिखे हैं अब எங்க அப்பா என்ன சொல்றாரு नंबर वन अंजलि को बुलवा तब मेरे पिताजी नंबर वन ऐसे पुकारते हैं आप एंगा पेरिया का पोवांगा तब मेरा बड़ी बहन जाती थी आप इंट्रोडक्शन बनवारा एंगा पेरिया का तब उनके बारे में उनका सारे बातें कहते हैं एमए बीएड इंग्लिश लिटरेचर एमए बीएड इंग्लिश लिटरेचर पढ़ी है नंबर टू अंजलि नंबर टू करके बुलाते हैं रेंडा अक्का पोवांगा दूसरा बहन जाती है बीएड फर्स्ट क्लास बीएड फर्स्ट क्लास करके कहते हैं नंबर थ्री
नंबर तीन करके बुलाते हैं अब मूंद अका तब तीसरा बहन जाती है बीकॉम बीकॉम करके कहते हैं अब नंबर फोर नांदा नंबर फोर नहीं हूँ नंबर फोर चला मटर नंबर फोर ऐसे नहीं पुकारते हैं नंबर फोर एंड फाइव चलवा नंबर फोर और फाइव ऐसे पुकारते हैं अब यहाँ तंबी यहाँ कूड़ा वरवा तब मेरे भाई छोटा भाई भी मेरे साथ आता है इन बात नंबर फोर चलवा मेरे मुझे देखकर नंबर फोर पुकारते थे तम ये बात नंबर फाइव चलवा मेरे छोटा भाई को देखकर नंबर फाइव बुलाते थे इवन पतांग क्लास तंबी पतांग क्लास इवन क्लास चली कुछ वो बोलते थे कि मैं इसका छोटा भाई दसवीं है और ये नौवीं है बहुत शर्मिंदा होता था रिलेशन चलिए एक दिन एक रिश्तेदार लोग जब आए थे उनके सामने ऐसे मेरे पिताजी ने कहा रिलेशन इपड़ी बात चल एक हमारे रिश्तेदार ने मुझे देखकर ऐसे इस बात को कहा इवन के पैंट शर्ट पोड़ बड़े उन्होंने ऐसा कहा कि पैंट शर्ट पहनाने के बदले एक साड़ी पहनाकर कोने में बिठाने से अच्छा है करके देख कर कहा सारे लोग अच्छे रहते हैं लेकिन ये व्यक्ति क्यों ऐसे शर्मिंदा होता है क्यों इस दर्जे में पाया जाता है एनुअल एग्जाम टेंथ एग्जाम तब साल के आखिरी दसवीं एग्जाम ये अपनी एलना पास आग मटे लिखने से मैं पास तो होगा नहीं वीटले कूड ஒரு கஷ்டம் துன்பம் இருக்கு घर में भी बड़ा परेशानी है எப்ப பார்த்தாலும் அப்பா ரொம்ப அடிக்கிறாரு हर वक्त मेरे पिताजी बहुत मारते हैं மாசத்துக்கு ஒரு வாட்டி தான் வீட்டுக்கு வருவார் महीने में एक ही बार वे घर आते हैं எங்க அம்மா பெரிய கிரானா லிஸ்ட் மாதிரி என்னோட அக்கிரமங்களை எல்லாம் எழுதி கொடுப்பாங்க वो किराना लिस्ट के समान मैंने किए हुए सारे कुकरम कामों को लिखकर मेरे पिताजी को देते हैं எல்லா பிள்ளைகளுக்கும் அப்பா வந்த உடனே ஓடி போய் அப்பா அப்பான்னு சொல்லி ரொம்ப அன்பா இருப்பாங்க सारे बच्चे लोग पिताजी लौटने की बात पिता करकर वे प्रेम के साथ पिताजी के पास जाते हैं நான் மாத்திர எங்கயாவது கட்டில கீழயோ எங்கயோ இங்க ஒளிச்சிட்டு இருப்பேன் मैं केवल कई कटिया के नीचे कई छुप कर बैठता था आदम போல आदम மரத்துக்கு பின்னாடி ஒளிஞ்சிருந்த மாதிரி आदम पेड़ के पीछे छुप वैसे याना अक्रम लिस्ट नरेयर को क्योंकि बुराई किया हुआ कई बातें बहुत बड़ा लिस्ट देते हैं अदरप अड़ी तोल उ पर उसके बाद मेरे पिताजी मुझे मारकर मेरे चमड़ा उतारते थे अड़ता मासम वरुद इन बेरिया लिस्टा अगला महीना और भी बड़ा लिस्ट देते थे वीटल संतोषमो समाधानमो इन वालिब वयस अनुभविक मेरे घर में कोई खुशी या कोई शांति मेरे घर में मैं नहीं पाया अनबड़ी नाल वीट विट ओड तीर्माच इसीलिए घर को छोड़कर भागने के लिए मैंने इच्छा किया अपड़े नान वीट विट ओडी नांगु वरुडंगल नान வீட்டுக்கு மறைவாய் நான் ஜீவித்தேன் கர் சோடர் பாக்கர் சார் சால் தர் சுப்கர் மே ஜீவன் பித்தாயா பாவத்தினாலே ஒரு சந்தோஷத்தை அனுபவிக்கும்படியாக நான் பிரயாசப்பட்ட பாப்கே துவாரா குஷி மனானே கீழே மேனே பிரயாஸ் கியா வேற இந்த உலகத்துல வேற ஒரு சந்தோஷமே மனுஷனுக்கு கிடையாது என்று நினைவு கூர்ந்தேன் ஆர் கோய் குஷி இஸ் மனுஷக்கோ இஸ் சன்சாரமே நெய் ஹே கர்க்கே மேனே சுன் லியா எல்லா விதமான பாவங்களுக்கு என்னை நான் உட்படுத்தேன் சாரே பாப் கீழே மேனே அப்னி ஆப்கோ சமர்ப்பண் கியா ஒரு நாள் சாராயம் குடிச்சு பார்க்கலாம் அதை நான் விஸ்கி விஸ்கியா அது குடிச்சு பார்க்கலாம்னு ட்ரை பண்ண एक दिन விஸ்கி பீனே கீழே மேனே பிரயாஸ் கியா அனால அதை நான் குடிக்க முடியல லேக்கின் மே பீ நஹி சகா அது என்னுடைய வாய்க்கு ருசியா இல்ல वो मेरे जीभ के लिए अच्छा स्वाद नहीं था ஒரு நாள் சிகரெட் குடிக்கலாம்னு பிரயத்தனம் பண்ணேன் एक दिन मैंने सिगरेट पीने के लिए धूम्रपान करने के लिए कोशिश किया सिगरेट குடிச்சா புகை உள்ள போய் இருமல் வருது सिगरेट पीने से धुआं जो है मेरे गला में अंदर जाकर मुझे खांसी आता था इधर ना इधर पो ये लाम बोटे अप्पो मोड़ कुड़ी चिटड़ा कराने क्यों इसको सारे लोग पीते रहते हैं छे नाला लान बोटा छे ये भी अच्छा नहीं करते मेरे पेट ये पावती इंगुड़ा है ये नाला चाहिए मुड़ी आदि वैसे कोई भी पाप को मैं कर नहीं सकता था नान रक्षी के पट्टे पिरग பரிசுத்த ஆவியானவர் ஏன் உன்னால செய்ய முடியலன்றத விளக்கி காட்டினார் மே உத்தார் பண்ணி கி பாத் கியூ இஸ் பாப் கோ தூ அனுபவ நெய் கர் சகா கர்க்கே பவித்ர ஆத்மானே முஜே பத்லாயா தாயின் கருவிலே உருவாவதற்கு முன்பதாக தேவன் என்னை தெரிந்து கொண்டார் மாக்கே கர்ப்பமே உற்பன் ஹோனே கே பஹலே பரமேஸ்வர் நே முஜே சுன் லியா ஹே இந்த சிகரெட் ஆவது அந்த சாராயம் ஆவது நாம குடிக்கணும்னா யதி ஏக் தும்ரபான் நெய் தோ ஏக் ஷராப் பீனா ஹே தோ பாதாளத்திலே இருக்கிற அசுத்த ஆவி ஒரு மனுஷனை முன்பதாக பிடித்து இருக்க வேண்டும் एक पाताल में रहने वाले एक अशुद्ध आत्मा पहले ही उस व्यक्ति को पकड़ा हुआ होकर रहना है ஒரு மனுஷன் தானாக மனுஷனால உபயோகப்படுத்த முடியாத இந்த பொருட்களை தானால் சுயமாய் உபயோகப்படுத்த முடியாது एक व्यक्ति अपने आप से इस वस्तुओं को इस्तेमाल नहीं कर सकता அந்த பாதாளத்தின் அசுத்த ஆவி அந்த மனுஷனை பிடித்தால் அந்த ஆவியினுடைய ஏவுதலினாலே சிகரெட்டையும்
சாராயத்தையும் குடிக்கிறார்கள் उस पाताल के वो दुष्ट आत्मा के द्वारा ही वो सिगरेट और उस शराब को वो पीते हैं இப்படி எல்லா விதமான பாவங்களுக்கு காரணம் பிசாசு ஒரு மனுஷனை பிடிக்கும் போதுதான் அந்த பிசாசின் ஏவுதலினால மனுஷன் பாவம் செய்கிறான் ஹரேக் பாப் கா உஸ்கே கேரா காரண் யே ஹே கி உஸ் ஷைத்தான் யா துஷ்ட ஆத்மா எக் மனுஷ்ய கோ பக்கட்னே கே காரண் வோ உஸ் பாப் கி ஆதீன் ஹோகர் பதல் ஜாதா ஹே கடைசிலே அந்த பிசாசு எங்கிருந்து வந்ததோ அந்த இடத்துக்கு இந்த மனுஷனையும் கூட கொண்டு போகிறான் அந்தமே ஜஹா சே யே ஷைத்தான் நிக்லா ஹே உஸி ஜகா மே மனுஷ்ய கோ பி லேகர் ஜாதா ஹே இந்த சத்தியத்தை கர்த்தர் நான் ரட்சிக்கப்பட்ட பிறகு எனக்கு சொல்லி கொடுத்தார் யே சச்சாய் கோ மே உத்தார் பானே கி பாத் பரமேஸ்வர் நே முஜே சிகாயா இப்படியாக என் தாய் தகப்பனாலே வெறுக்கப்பட்டாலும் என் தேவனோ என்னை नेसितार नान अरियाद इरुंद बोधिलु इस रीति से मेरे माँ और बाप के द्वारा नफरत किए जाने से भी मेरा परमेश्वर ने मुझे प्रेम किया जब मैं उसको नहीं जाना नान कर्तरे अरियविल्ले मैं परमेश्वर को नहीं जाना कर्तरो एन्ने अरिंदु एन्नोड कूड इरुंदा प्रभु मुझे जानकर मेरे साथ ही रहा अंद देवनुक्कु महिमा उंडागच्चु उस परमेश्वर की परमेश्वर को महिमा होने दो इपड़ियाग तिरुम्बवुम एन्नुडैय वीट्टुक्कु वरुम्बडियान ओरु संदर्भत्तै देवन एनक्कु उंडाच्चिनार इसके द्वारा वापस मेरे घर को लौटने के लिए प्रभु ने इसे अवसर दिया नान मरिक्क वेंडुम एन्रु सोल्लुगिरदान मनदुडैयवन मैं मरने के लिए प्रयास किया हुआ एक व्यक्ति था नान वंदु வீட்ல பொம்பள பிள்ளைங்க இருக்கிறதுனால அவங்களுக்கு கொஞ்சம் பணம் போய் சேரணும் நான் சாவடு சாவறதே சாவறேன் எப்படியா வீட்டுக்கு கொஞ்சம் பணம் போய் சேரணும்னு சொல்லி ஒரு எல்ஐசி கட்டியாச்சு நான் இருக்கிறது கைசா பி மே மரணே வாழா கம் சே கம் கர் மே குச் பைசா மிலேகா கர்கர் மேனே ஜீவ எக் பீமா லியா அந்த எல்ஐசி காரன் என்ன செய்துட்டானா உஸ் பீமா வியக்தி நே கியா கியா மாசம் மாசம் எங்கிட்ட காசு வாங்கி அவன் சாப்பிட்டுட்டான் மைனா மைனா பைசா லேக்கர் வோ காயா ஒரு வருஷத்துக்கு அப்புறம் எங்கிட்ட கார்டு வருது एक महीने के एक साल के बाद मेरे पास एक पर्ची मिला पैसा कट रहा था क्यों आपने पैसा नहीं भरा अरे नान इल्ला पैसा नान मास मास कटना ने मैं तो महीना महीना सारे पैसा मैंने चुकाया है आवा என்ன செய்துட்டான் அதுல உள்ளதான அட்ரஸ்க்கு இந்த இந்த எல்ஐசி காரன் என்ன செய்துட்டான் இவன் வந்து எங்கட்ட சண்டை போடுவான்னு சொல்லிட்டு எங்களை அட்ரஸ்க்கு உங்க பையன் இங்க தான் ஒளிஞ்சிட்டு இருக்கான் வந்து புடிச்சுக்கோங்கன்னு சொல்லி அவன் வீட்டுக்கு லெட்டர் போட்டான் वैसे ही उसने जिस जहां मैंने बीमा लिया उसने घर का पता को देखकर वहां एक चिट्ठी उसने भेजा कि इस लड़का को इस पता में आप जाकर पकड़ सकते हैं वैसे ही उन्होंने तुरंत वहां आकर घर के लोग मुझे आकर पकड़ लिए तिरुम्बी वीट्टुक्कु पोक वेंडियदान निलवरम उंडायिच्चु इसके द्वारा मैं मुझे वापस घर को लौटने के लिए रहा आनाल திரும்பவும் எனக்கு வீட்டில் அவமானங்களும் நிந்தைகளும் ஆரம்பித்தது उसके द्वारा और एक बार मुझे अपमान और निंदा के साथ घर में गुजरना पड़ा பிறகு என்னுடைய அக்காவுடைய புருஷன் என்னை நேசித்து அவர் என்னை சென்னை கொண்டு வந்தார் उसके बाद मेरे दीदी का पति जो है मुझे प्रेम करते हुए मेरी जीजा जी मुझे சென்னை लेके आए சென்னையில நான் ஒரு இடத்துல வேலை பார்த்து கொண்டு சென்னை में एक जगह में मैं नौकरी कर रहा அவர் அந்த அந்த அக்கா புருஷன் ஒரு கம்பெனியை ஆரம்பித்தார் மேரி ஜிஜா ஜி நே கம்பெனி கோ ஷுரு கியே தே அவர் அந்த கம்பெனி மீன்ல ஊறுகா தயார் பண்ற கம்பெனி வோ மச்சி மே அச்சார் பனானே வாலா எக் கம்பெனி தா அவங்க ஃபாரின் கோலாபரேஷன்ல அந்த ஊறுகா தயார் பண்ணாங்க பார் காவ் கே கோலாபரேஷன் கே द्वारा उन्होंने इस काम को शुरू किए அவரோட கூட சேர்ந்தவ தான் நம்மளுடைய டிபிஎம் விசுவாசி பார்ட்னர் ரெண்டு பேரும் उसके द्वारा ही मिला हुआ एक पार्टनर जो हमारे टीपीएम का एक विश्वासी रहा அவங்க தயார் பண்ண ஊறுகா வந்து டேஸ்டாவே இல்ல उन्होंने बनाने वाला वो अच्छा टेस्ट नहीं रहा ना स्टार्टिंग नाल नानु कूड पेरंदे शुरुआत के दिन मैं भी उनके साथ गया अब नान जोने नान तैयार पनी काट रहा है अदी एपड़ी टेस्ट आ इरुक्कु पाकलाम मैंने उनको कहा मैं बनाकर दिखाता हूं ये कैसा स्वाद रहेगा कत्तर एन्ने रक्षिक्कुम्बडियाग अंद ऊरुगा नल्ला टेस्टा पण्ण मुडिया चेय्तु मुझे प्रभु उद्धार करने के लिए वो अचार को अच्छा स्वादिष्ट बनाने के लिए मदद किया अरे இவ்வளவு அழகா எப்படிடா நீ ஊர்கா தயார் பண்ணனு சொல்லி கேட்டாங்க तब उन्होंने ऐसा पूछा ऐसे स्वादिष्ट अचार आपने कैसा बनाया ஆனபடினால நீதா இந்த கம்பெனிக்கு இன்சார்ஜ் னு சொல்லி வச்சிட்டாங்க तब उन्होंने ये कंपनी का इंचार्ज तू रहना है करके मुझे बोला அந்த வீட்ல அவங்க ரட்சிக்கப்பட்டவங்களா இருந்தாங்க वो परिवार उद्धार पाया हुआ एक परिवार था கம்மல் கிடையாது அவங்களுக்கு கம்மல் कान में कोई कमल कान சேயின் கிடையாது कोई माला नहीं था பூவு கிடையாது போய் ஃபுல் பி நீதா பார்த்தா எப்படி இருக்கும்னா எல்லாம் கணவன் செத்தா முண்டச்சி மாதிரி देखने के समय ऐसा दिखता था कि पति उनके घर में पति मरा हुआ एक व्यक्ति है நாங்க ஆர்சியம் நாங்க எல்லாம் ரொம்ப அலங்காரமா இருப்போம் हम रोमन कैथोलिक रहने के कारण हम अच्छा सुंदर अलंकार होकर रहते थे எங்கயா பைபிள் எழுதி இருக்கு இப்படி எல்லாம் எடுக்கணும்னு சொல்லி எங்க எழுதி இருக்கு
कहां बाइबल में ऐसा लिखा है कि ऐसे सारे वस्तु को निकालना है? இப்படி அவங்களை கிண்டல் பண்றது, கேலி பண்றது, அருவருக்குறது இதுதான் என்னோட வேலை. ऐसे उनको ठट्टा उड़ाना ही मेरा काम था. அந்த பிள்ளைகளை கூப்பிட்டு அப்படி அப்படி இருக்கறதான லேட்டஸ்ட் சினிமாவை அவங்களுக்கு கட்டுது. சினிமா பாட்டு கட்டி கொடுக்குறது எனக்கு. तो उनको मैं बुलाकर उनके घर में रहने वाले बच्चों को वहां उस समय का एक फिल्म के गीत उनको मैं सिखाता था. அவங்களே என்ன நேசிச்சு எனக்காக அவங்க ஜெபிக்க ஆரம்பிச்சாங்க. वे मुझे प्रेम करते हुए मेरे लिए वे प्रार्थना किए. என்னோட நிலவரம் எல்லாம் அவங்களுக்கு நான் சொல்லி கொடுத்திருக்கிறேன். मेरे सारे दर्जा मैंने उनको बताया हूं. அப்பொழுது அவர்கள் இவன் சாகிறதுக்காக மன கசப்பு உள்ளவன், இவனை எப்படியாவது கர்த்தா இயேசு கிறிஸ்து சந்தித்து ரட்சிக்க வேண்டும் என்று அவர்கள் ஒவ்வொரு நாளும் எனக்காக ஜெபித்தாங்க. तब उन्होंने मेरे लिए ऐसा प्रार्थना किया कि ये मरने के लिए यत्न करने वाला एक व्यक्ति है, कैसा भी परमेश्वर इसको मुलाकात करना चाहिए करके उन्होंने प्रार्थना किया. वे मुझे सुसमाचार बताते थे. रक्षिक देवने अरिंद सुविशेष मुस्लिम का हिंदु का प्रयासम पड़े. तब मैं उनको यह कहकर ठट्टा उड़ाया कि मैं उद्धार पाया हूँ, मुझे सुसमाचार न सुनाइएगा मुसलमान, नहीं तो हिंदू लोगों को सुसमाचार सुनाइए. बाइबल तरीम, मुझे भी पवित्र शास्त्र मालूम है. देवन मनुष्य ने इन और परमेश्वर ने मनुष्य को क्या किया? निर्वाण उन्ना की उठा, उसने नंगा बनाकर उसको छोड़ दिया. मनुष्य दान देवने काटिलुम पेरियवन, मनुष्य ही परमेश्वर से बड़ा है. और निर्वाणमा उठा मनुष्य कण पात कैमरा कंडपिड़ा, मूल पात कंप्यूटर कंडपिड़ा, पावय पात फ्लेन कंडपिड़ा, मीन पात कपल कंडपिड़ा, देवने काटिलुम मनुष्य दान पेरियवन. तब मैंने कहा कि आंख को देखकर उसने कैमरा बनाया और कबूतर मोड़ा, दिमाग को देखकर उसने कंप्यूटर बनाया और कई कपल मच्छी को देखकर उसने जहाज बनाया करकर मैंने कहा. इपड़ी आना बड़ी नाला देवने इवड़ा वो भक्ति आराधी के बंदी आवश्यम नहीं है. इसलिए मैंने कहा कि परमेश्वर को ऐसी भक्ति के साथ आराधना करने के लिए कोई जरूरत नहीं है. अवराले इन्ना उन्नु तिरुत्त मुडियले, उन्होंने मुझे कोई रीति से सुधार नहीं सके. ஒரு நாள் என்ன ஆயினதென்றால், एक दिन क्या हुआ, அவர்கள் இப்படி எனக்காக ஜெபித்துக் கொண்டிருக்கும்போது वे मेरे लिए प्रार्थना कर रहे थे. நான் வந்து என்னுடைய வீட்ல நான் தனியா இருந்து கொண்டிருக்கிறேன். मेरे घर में मैं एक दिन अकेला रहा. சாயந்தரம் கிட்டத்தட்ட ஒரு 6 மணி இருக்கும். ஷாம் கா 6 பஜே வேலைக்காரர்கள் எல்லாரும் போய்ட்டாங்க. சாரே நோக்கர் லோக் चले गए थे. நான் என்னுடைய வீட்ல அந்த வேலையில் களைப்பினாலே நான் இப்படி புலம்பிக் கொண்டிருந்தேன். मैं घर में बहुत थका रहने के कारण कुछ बात बड़बड़ा रहा था. नान थनी में आगे एक बैचलर आ रहा एक रूम ले इरुंदे. एक ही एक व्यक्ति होकर एक कमरे में पाया गया. रूम कदवगळ एल्लाम अडैक्कप्पट्टिरुंदे. रूम के सारे दरवाजे बंद थे. अंद पिक्कलुक्कु सोडियम बेंसोएट एन्रुकिरदान ओरु एसिड नांग कलक्क वेणुम. उस एक एसिड को मैं मिलाना चाहिए. अंद अंद पिक्कलुक्कु सोडियम बेंसोएट, वो अचार के लिए एक एसिड को मैं मिलाना है. अदे यारुम पाक्कक्कूडादु, वो कोई देखना नहीं. रूम कदव अट्ठे इसीलिए कमरे के सारे दरवाजों को मैंने बंद किया. नान मिक्स पड़े नान कल की उसको मैं मिलाने के समय नान इप्ड मन तब मैंने ऐसे विचार किया. जान वयु उड़े मनुष्य ऐन इव कष्ट उलक एक जान पेट रहने वाले व्यक्ति क्यों ऐसे कष्ट उठाना है? अदी से अब उससे बढ़कर वो मरने से काफी है. इपड़ी என்னுடைய மனதில துக்கப்பட்டு கொண்டிருக்கும்போது ஐசே में दुख उठाने के समय ஒரு சத்தம் எனக்கு கேட்டது. तब मैंने एक आवाज सुना. அறையில யாரும் இல்லை, कमरे में कोई नहीं. ஒரு சத்தம் எனக்கு கேட்டது. एक आवाज को मैंने सुना, துக்கப்படாதே சந்தோஷமாயிரு, दुख नहीं उठाना खुशी के साथ रह. ரெண்டே வார்த்தை, दो ही शब्द, துக்கப்படாதே சந்தோஷமாயிரு, दुख नहीं उठाना खुशी के साथ रह. लाइट को जैसे हम स्विच को ऑफ करके ऑन करते हैं, किस रीति से वो काम करता है? सत्तम उड़ने दुखमे ना कुछ नेर स्रिक आरमे. जब इस आवाज को मैंने सुना, मेरे शरीर के हर एक निर्बलता दूर हो गया. मैं अनजान में ही हंसने लगा. मैं क्यों हंस रहा हूँ मैं नहीं जानता था. टायर्डनेस कैसे मेरे सारे थकावट चला गया अगर मैं नहीं जानता. जीवियतले अप्पडिप्पट्ट संदोषत्तै अदुदान मुदलावदु नान अनुभविप्पदु. मैं बचपन से लेकर पहली बार ऐसे खुशी आनंद को मैंने अनुभव किया. एप्पडि वंददु इंद संदोषम, कैसे उस आनंद को मैं अनुभव किया, एप्पडि
टायर्ड कैसा मेरे सारे थकावट दूर हो गया है आश्चर्य मैं समझ नहीं सका आश्चर्य होकर रहा और चिन्ह डाउट वंदिच एक छोटा शक आया इंद पेंटेकोस्ते कारण के यदा उधे मंदर मंदर बनी थांगलो इन्हें मत क्या ये पेंटेकोस्ट लोग कुछ जादूटों ना किए हैं क्या आंचली टांग टा पॉइंट ही नान सुनने इंद कार्य था तुरंत मैंने उनको जाकर मुलाकात करके इस बात को मैंने कहा इपड़ी वर सत्ता मंदती ये ने टाइड पहुंची याने कोरे फ्री संतोष उठाई थी ऐसे एक आवाज मैंने सुना मेरे शरीर के सारे थकावट दूर हो गया मैंने एक बड़ा आनंद को महसूस किया वे भी आसे डाउट पेर गई तब शक और भी बढ़ गया अब और बाइबल एड़ता हूं काटना गया ஆண்டவர் வார்த்தையினாலே எல்லாவற்றையும் உண்டாக்குகிறார் तब उन्होंने एक बाइबल मुझे देखकर कहा कि परमेश्वर ने वचन के द्वारा सब कुछ रचता है அந்த தேவன் உன்னோடு பேசினார் वो परमेश्वर आपसे बात किया है फर्स्ट टाइम எனக்குள்ள விசுவாசம் ஆரம்பிச்சது पहले बार मेरे अंदर विश्वास बढ़ा அவங்களே ஒரு சிறிய பைபிளை கொடுத்தாங்க छोटा पवित्र शास्त्र उन्होंने दिया நான் வாங்கிட்டேன் उसे मैंने लिया எங்க வீட்ல இருக்கு இவ்வளவு பெரிய பைபிள் मेरे घर में एक बड़ा बाइबल है ஒரு நாள் நாங்க தரக்கோ மாட்டோம் பைக்கி படிக்கோ மாட்டோம் वो एक दिन भी हमने खोला नहीं उसको पढ़ा भी नहीं அந்த பைபிளை பார்த்தாலே பயம் वो बाइबल को देखने से ही हमको डर था बड़ा இருக்கும் பைபிள் एक बड़ा उन्होंने एक छोटा बाइबल दिया அந்த பைபிள் எடுத்து படிக்கும்போது वो बाइबल पढ़ने के समय அங்க இயேசு கிறிஸ்து ஏழைகளை குஷ்டரோகிகளை இவர்களை எல்லாரையும் நேசித்து அவர்களிடத்தில் இடைப்படுகிற சம்பவம் என்ற இருதயத்தை தொட்டது तब यीशु मसीह ने कोढ़ियों को और कई गरीब लोगों को प्रेम करते हुए उनको चंगाई किया वो घटना मेरे हृदय को छुआ ये नहीं कूड़ा यीशु ने सी पारा मुझे भी यीशु प्रेम करेगा क्या नान पिंदंगल पट्टे निलवरतले इरुक्रेने मैं पीछे हटा हुआ हल अवस्था में हूँ நான் எல்லாரையும் வெறுக்கப்பட்டு இருக்கிறேன் மே सबसे தபாயா गया हूं எல்லாரும் என்னை தள்ளி விட்டுகிறார்கள் सब लोग मुझे अलग कर दिया है என்னையும் கூட கர்த்தா இயேசு கிறிஸ்து நேசிப்பாரா என்று கேள்வி मुझे भी यीशु प्रेम करता करेगा क्या करके मुझे मेरे अंदर एक प्रश्न उत्पन्न हुआ அவருடைய சர்ச்சுக்கு போய் பார்க்கலாம்னு சொல்லி நான் அவளோட போனேன் तब उनके साथ उनके चर्च में जाकर देखेंगे करकर मैंने उनके चर्च में गया हमारे लास्ट बेंच लोकांत वैसे मैं पीछे को कुर्सी में बैठा रहा नाल लैंग्वेज ला पाट पाड़ना चार भाषा में उन्होंने गीत गाए तमिल तेलुगु मलयालम लास्ट मलयालम तमिल तेलुगु आखिरी मलयालम में गीत गाए मलयाल पाट पाड़ सिस्टर ड्रम अड़ी तब मलयालम गीत गाए तो एक सिस्टर भयंकर बहुत जोर से उन्होंने ड्रम बजाए कई अड़ी आविल निकरा सारे लोग ताली बजाकर आत्मा में भरने लगे आरसी में अपने आराधिक माटो हम तो आरसी में वैसे आराधना तो नहीं करते हैं सत्तम भयंकर एक चिल्लाए ये कौन ये कैसे आराधना मैं तो एक पागल हूँ यहाँ तो मेरे से भी बढ़कर कई पागल लोग हैं कैसे भी मैंने सहन करके वहाँ ही बैठा रहा उठकर नहीं गया उसके बाद एक बूढ़ा व्यक्ति मेरे जैसा वस्त्र पहनकर खड़ा रहा और प्रसंग में आरम्भ उन्होंने प्रचार करने के लिए शुरू किया तब उन्होंने ऐसा प्रचार किया तू गरम रे या ठंडा रे नहीं तो मैं तुझे मेरे मुंह से उगल लूंगा इंगे वीटला वांदी बनना समाधान इंगे वंदे मेरे घर में मुझे उल्टी कर दिया इसलिए मैं शांति के लिए इस जगह में आया नहीं कूड़ा वांदी बन रहे क्या आप भी उल्टी करने का बात कर रहे हैं सर रंडा द्वारा सही चीट वंदे दूसरा हफ्ता भी मैं सहन करके मीटिंग में आया कलवनार एलुमि निन्नार वापस वो बूढ़ा व्यक्ति खड़ा रहा नी वंदे अनलायिरु इल्ले एंडाल कुलिलायिरु इल्ले एंडाल नान उन्हें वांदि पण्णुवेन दूसरा हफ्ता भी उन्होंने कहा कि तू ठंडा नहीं तो गरम रे नहीं तो मैं तुझे उल्टी कर दूंगा मुंडा वारम कूड़ा अदे प्रसंग तीसरा हफ्ता भी वही प्रचार बाबू नी वांदि पण्णवंडा नान पोयिरेन चोल्लि ओडिटा तब मैंने कहा कि आप उल्टी मत कीजिएगा मैं चला जाता हूँ ஒரே ஓட்டம் ஏகி தோட் அதுக்கப்புறம் டிபிஎம் கே வர்றதே இல்ல உஸ்கி பாத் நே டிபிஎம் மே நீ ஆயா அப்புறமா அவங்க கூட்டிட்டு போயிட்டு இது போல இந்த எனக்கு மியூசிக் னா ரொம்ப பிடிக்கும் அப்படி ஒரு சர்ச்சில கொண்டு போய் விட்டாங்க தப் मुझे म्यूजिक बोलने से बहुत पसंद है वैसे एक कलीसिया में मुझे जाकर दाखिल किया हमारे अगामार ஒரு ட்ரம் ஒரு கஜர்தா வச்சடிக்கறாங்க हमारी बहन लोग एक ड्रम बजाकर அந்த சர்ச்சில எல்லா மியூசிக் இன்ஸ்ட்ருமெண்ட்ஸ் இருக்கு वो कलीसिया में सारे म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट थे நல்ல பாட்டு நல்லா நல்லா இருந்து एक अच्छा गीत है انا அங்கே கூட அந்நிய பாஷை பேசுறாங்க वहां भी वे अन्य भाषा से आराधना करते हैं அந்த பாஸ்டர் எழும்பி நின்று நல்ல அருமையான ஒரு પ્રસંગ கொடுத்தார் लेकिन वो பாஸ்டர் खड़ा रहकर एक अच्छा प्रचार किया என்னோட இதயம் கரைந்தது मेरे हृदय पिघल गया انا முடிஞ்ச மரவு நான் கேட்டேன் எல்லாம் நல்லா இருக்கு அந்த குறிய முறிய சத்தம் என்ன எனக்கு ஒண்ணு புரியலன்னு சொல்லிட்டு तो मैं सब कुछ होने के बाद मैं कहा कलीसिया में सब कुछ अच्छा है लेकिन बीच में चिल्लाते हैं
हैं वो किस लिए वो ही मुझे समझ में नहीं आता है असिस्टेंट पास्टर पास्टर कूपिट्टु अन्य भाषा குறித்து பரிசுத்த ஆவியரின் குறித்து எனக்கு விளக்கி சொல்லி वहां का असिस्टेंट पास्टर जो है मुझे बुलाकर पवित्र आत्मा के बारे में अन्य भाषा के बारे में मुझे बताया என்னுடைய பயங்கரமான இருதயம் மாறினது मेरे हृदय मेरे कठोर हृदय दूर हो गया நான் ஒவ்வொரு நாளும் சர்ச்சுக்கு போக ஆரம்பித்தேன் एक एक दिन मैं कलीसिया में जाने लगा ரோட்லே கர்த்தர் என்னோடு பேசினார் परमेश्वर ने रास्ता में मुझसे बर्ताव करता था ये साउंड सेम वॉइस वही आवाज மகனே என்று கூப்பிட்டார் बेटा करके पुकारा सतम वरुद सतम तुरे बेटा करके बोलने वाले वो वचन मेरे हृदय में बार बार सुनाई देता था अंजुर् मेरा पिताजी ने मेरे लिए पांच नाम रखा एक भी नाम रखकर एक दिन भी बुलाया नहीं है पन्नी सुवर खड़द गदा नाय कुत्ता उदवा कर कोई बात का नायक नहीं उन्हें पेट के ऊपर कल्ले पेटा था तो अंजुरुवा मावर चिप मंगला मंडा गुबया खरा तेरे बदले एक पत्थर को मैं जन्म लेता तो शायद उसको रख के मैं आटा पीस कर पैसा लेता था ये पिटता है ना तिट्टवर वैसे मुझे डांटता था यीशु मगने इंद्र कुप्ता मेरे यीशु ने मुझे बेटा करके पुकारा कंगले लंद खंडीर बंद आंख से आंसू बहा आंडवरे नान और पापियान मनुष्य यीशु मैं एक पापी व्यक्ति हूं इधो इंगड़ अप्पा कूड़ा पापी दा मेरे पिताजी भी एक पापी है आनाल उर पापी पापी नेसिक्क मुडियले एक पापी को एक पापी प्रेम नहीं कर सका परिशुद्धमान देवन नीर पवित्र परमेश्वर तू है उर पापम अरियाद देवन नीर एक पाप न जानने वाला परमेश्वर तू है पापियागी एन्नई मगने एन्रु अळैत्तीरे पापी व्यक्ति मुझे बेटा करके पुकारा है इनिमेल नान पावम सेय्य माट्टेन आगे से मैं पाप नहीं करूंगा मेरे बाप पिताजी को मैंने आज्ञा उल्लंघन किया मगने कूपटपड़ी ना तूने मुझे बेटा पुकारा इसलिए परिशुद्ध तगपन तू मेरे लिए पवित्र पिताजी है नान इन्हें पाव चेय माटे आगे से मैं पाप नहीं करूंगा पावतेल्लाम विडुर आंडवरे मेरे सारे पाप को मैं छोड़ दूंगा ஞானஸ்தானத்தை பெற்று நே பத்திஸ்மா லியா பரிசுத்தாவிக்காக 3 மாதம் நான் காத்திருந்தேன் பவித்திர ஆத்மாக்கு அபிஷேக் के लिए 3 महीना तक मैंने बात जुआ ஒரு நாளும் முழங்காலே நான் இறக்கவே மாட்டேன் கூட்டத்திலே एक दिन भी मैं घुटना से नहीं उतरता था எனக்கு பரிசுத்தாவி தந்தால் தான் உட்காருவேன் என்று பவித்திர ஆத்மா मिलने की பாத்தி मैं बैठूंगा ஒரு நாள் பரிசுத்தாவிக்காக विशेष கூட்டம் நடத்தப்பட்டது एक दिन பவித்திர ஆத்மா के लिए विशेष तौर से एक बात जोने का सभा लगाया गया நான் சாப்பிடவே மாட்டேன் தண்ணியும் குடிக்க மாட்டேன் எனக்கு பரிசுத்தாவி தந்தால் தான் சாப்பிடுவேன் தண்ணி குடிப்பேன் பிடிவாதம் பண்ணான் खाना नहीं खाऊंगा पीऊंगा नहीं तक तो पवित्र आत्मा का अभिषेक नहीं देगा मैं कुछ नहीं करूंगा करके प्रभु की ऐश्वर्य में बना रहा इरक्कमुल्ल देवन पावियागी एन्नै अभिषेकित्तार दया किया वो परमेश्वर पापी मुझे अभिषेक किया एनक्कु रक्षिप्पु किडैत्तदु मुझे उद्धार मिला एन्नैक्कुम इल्लाद संतोषम किडैत्तदु कोई नहीं देने वाला एक उद्धार एक खुशी मेरे अंदर पाया अंद पास्टर के एन्नै रोम्ब पिडिक्कुम वो पास्टर को मुझे मेरे लिए मुझे बहुत पसंद है एन्नै कोंडु पोय ओरु बाइबल कॉलेज ले चेर्ता मुझे एक बाइबल कॉलेज में दाखिल किया एन्नै ओरु पेरिय पास्टर आक्क वेंडुम एन्नु विरुम्बुरा मुझे एक बड़ा पास्टर बनाने के लिए प्रयास थियोलॉजिकल स्टडी देने के लिए चाह अंद सभैयिल इरुक्कर एल्ला थारुमारै विलंगिक् कोंडेन् उस कलीसिया में रहने वाले सारे बातों को मैंने गड़बड़ी को जान लिया मुलंगाल पोट्टु चिडित्तेन् घुटना में रहकर प्रार्थना किया मेरा सच ये अद काटना अदक पोवेन एंड सच्चा कलीसिया कौन सा है करके मैंने प्रार्थना किया यिर्मीया 3:15 देवन काटना यिर्मीया 30:15 वचन प्रभु ने दिखाया सीरगत्त पिल्लैगळे तिरुम्बि वारुंगळ சீர்கெட்ட பிள்ளைகளை திரும்பி வாருங்கள் பட்கேவே சாரே லோக வாபஸ் லோட்டோ சியோனுக்காக உங்களை நான் ஏற்படுத்தினேன் சியோன் के लिए मैंने बुलाया हूं எனக்கு இஷ்டமான மேய்ப்பரை உங்களுக்கு தருவேன் मुझे चाहा हुआ चरवाओं को मैं दूंगा அந்த வசனத்தை மூலமாக திரும்பி நான் சீர்கெட்ட போய் ஓடி போனே டிபிஎம் விட்டு ஓடி போனே நான் திரும்பி வந்தேன் உஸ் வசன் के द्वारा டிபிஎம் को छोड़कर பாகாவ லோட் ஆயா அந்த சபையில நான் வந்ததுக்கு பிறகு எனக்கு பரலோகத்துக்குள்ள வந்த அனுபவம் கிடைத்தது ये वापस டிபிஎம் में लौटने के बाद स्वर्ग के अंदर प्रवेश किया एक अनुभव मैंने पाया நான் பரிசுத்தவான்கள் ஐக்கியத்திலே 2 வருடம் வளர்ந்தேன் பவித்திர லோகம் கே சங்கத்திமே 2 சால் தக் பனா ரஹா வீட்டாரால பலவிதமான துன்பங்களுக்கு உள்ளானேன் घर के लोगों के द्वारा कई बुराई और कष्ट के भीतर मुझे गुजरना पड़ा अब எல்லாம் இப்பொழுது சொல்ல நேரம் இல்லை वो सब कहने के लिए मुझे समय नहीं வீட்டுக்கு தெரியாமல் நான் இந்த ஊழியத்துக்கு ஒரு சந்தர்ப்பத்தில வர வேண்டியது घर में बताए बिना ये सेवा में आने के लिए प्रभु ने मुझे सहायता किया இந்த ஊழியத்துக்கு வந்தது பிறகும் அந்த தகப்பன் தாயா இருக்கிற தேவன் अरवणी परामरिकार ये सेवा में आने की बात मेरा बाप और मेरा माँ के समान मुझे संभाल कर अभी तक मुझे रखवाली किया वीटार
देवनडी वीट को बंदेन एने तल्लवे इले मेरे घर वाले मुझे त्याग दिए लेकिन परमेश्वर के घर में आने के बाद मेरा प्रभु ने मुझे कभी त्यागा नहीं एने तूकी सुमंद मुझे उठाकर आदरित अरवणित मुझे चलाया आदरित अरवणित इंद ऊळियम செய்ய முடிய இரக்கம் பாராட்டு मुझे प्रेम करते हुए ये सेवा करने के लिए मुझे दया किया இங்கே அப்படிப்பட்ட நிலவரத்தில் யாராவது இங்கே வந்திருந்தா यदि इस अवस्था में यदि कोई यहां है तो என்னுடைய சாட்சியை கேக்குறமே आप मेरी गवाही जो सुन रहे हैं இயேசுவிடத்தில் நீ கேட்டால் உன்னை ஆதரிப்பார் आप यदि यीशु से मांगने से यीशु आपको இந்த உலகத்தின் துன்பங்களுக்காக மரிக்க வேண்டாம் ये संसार के क्लेश के लिए आप मरना नहीं वेदन कोई दर्द में आप आने से भी आप सारे लोगों में हाथ छोड़े दिए जाने से भी येसु येसु आपको प्रेम करता है वो जीवित है केट्टवने नल्लवनाग माच्चे एक दुष्ट व्यक्ति को अच्छा व्यक्ति होकर बदलता कत्रुक मैं बुड़ा प्रभु के नाम की स्तुति परमेश्वर जी येसु गवाही के लिए धन्यवाद करेंगे प्रिजलाओ प्रिजलाओ प्रिजलाओ